हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल आरतीज लाइफस्टाइल में। सर्दियां आ चुकी हैं और हम एक कॉमन प्रॉब्लम यूजुअली फेस करते हैं, खासकर बच्चों और बुजुर्गों के साथ। वो है रनिंग नोज, सोर थ्रोट, बदन दुखना, हरारत सी महसूस होना वगैरह। ऐसी किसी परिस्थिति में हम यूजुअली डॉक्टर के पास जाते हैं। वो हमें बहुत सारी दवाइयाँ लिख देते हैं और हम उनको खा के ठीक हो जाते हैं। पर हमसे 1 या 2 जनरेशन पहले के लोग डॉक्टर्स पे विश्वास नहीं रखते थे। वो लोग घर में ही कुछ देसी नुस्खों से इन चीज़ों की रोकथाम करते थे। आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ एक ऐसी ही रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये है हल्दी दूध की रेसिपी। बच्चे तो इसको मज़े में हेल्दी दूध भी कहते हैं। सर्दी, ज़ुकाम, गले की खराश, बदन दुखना, कभी कभी चोट लगने पे जो अंदरूनी सूजन हो जाती है, उसमें भी ये रेसिपी बहुत कारगर है। तो चलिए बनाते हैं हल्दी दूध। हल्दी दूध की रेसिपी एक बहुत ही आसान रेसिपी है। इसके लिए हमें घर में अवेलेबल कुछ बेसिक चीज़ों की ज़रूरत होती है, जैसे कि हल्दी। हल्दी इस प्रकार की गांठों में मिलती है, मार्केट में आसानी से मिल जाती है। इसके अलावा हमें चाहिए दालचीनी, गोल मिर्च, हरी इलायची, गुड़, थोड़ा सा केसर। इसके अलावा हमें 2 और इंग्रेडिएंट्स चाहिए, वो है दूध और देसी घी। सर्दियों के मौसम में तो कच्ची हल्दी रामबाण की तरह है। इस मौसम में होने वाली सर्दी, जुकाम, खराश जैसी समस्याओं के लिए ये अकेले ही काफ़ी है। कच्ची हल्दी अदरक की तरह दिखाई देती है। अदरक की डलियों जैसा ही इसका आकार होता है। काटने पर अंदर से ये पीली दिखाई देती है। इस दूध का अगला इंग्रेडिएंट है दालचीनी। सर्दी, खांसी या गले की तकलीफ़ों में दालचीनी बेहद असरदार दवा है। इससे पुराने कफ में भी राहत मिलती है। ये है काली मिर्च। काली मिर्च को किंग ऑफ स्पाइस के नाम से भी जाना जाता है। काली मिर्च में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। ये शरीर को बीमारियों से बचाता है, खासकर खांसी, जुकाम और सर्दी से। हरी इलायची खाने के स्वाद को ही नहीं बढ़ाता, बल्कि इसमें और भी बहुत सारी गुण होते हैं जो कि हेल्थ प्रॉब्लम्स को दूर रखते हैं। बदलते मौसम में सर्दी खांसी की परेशानी बेहद आम हो जाती है। इसके अलावा किसी संक्रमण के कारण भी लोगों को गले में खराश जैसी समस्याएं होती हैं। इन परेशानियों से छुटकारा पाने में इलायची का यूज़ बहुत ही बेनिफिशियल होता है। किसी भी खाने को हेल्दी तरीके से मीठा बनाने के लिए गुड़ इज़ अ परफेक्ट चॉइस, खासकर सर्दियों में। गुड़ की तासीर गर्म होती है, इसलिए सर्दी के दिनों में इसका सेवन आपको गर्माहट देने में बेहद कारगर होता है। सर्दी में गुड़ का रेगुलर यूज़ आपको सर्दी, खांसी और जुकाम से भी बचाता है। केसर की तासीर काफ़ी गर्म होती है। इसमें मौजूद क्रोएटिन, सैफ्रनॉल और कैम्परफॉल नामक एंटीऑक्सीडेंट सर्दी जुकाम से लड़ने में बहुत मददगार होते हैं। देसी घी तो हम में से ज़्यादातर लोगों के घरों में मौजूद होता ही है, लेकिन हम में से बहुत कम लोग ये जानते हैं कि देसी घी इज़ अ सुपर फूड। बहुत सारी बीमारियों को ट्रीट करता है ये, साथ ही सर्दी और ज़ुकाम के लिए भी ये एक बहुत ही कारगर दवा है। दूध के गुणों के बारे में क्या बताऊं? इसके अनगिनत गुण हैं। गर्म दूध के सेवन से फेफड़ों में जमा हुआ कफ भी निकल जाता है। दूध जैसे ही हल्दी से मिलता है, इसके गुण लगभग 50 गुना ज़्यादा बढ़ जाते हैं। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ इस सुपर फूड हल्दी दूध की रेसिपी। 1 गिलास हल्दी दूध बनाने के लिए हमें चाहिए होगा 1.5 गिलास दूध। दूध अगर पहले से पका हुआ हो तो बेहतर हो, वरना पहले दूध को एक उबाल दे दें, फिर इस रेसिपी को शुरू करें। 1 गिलास दूध के लिए 1 हरी इलायची काफ़ी है। बीच में से इसको तोड़ लें ताकि इसके दाने दूध में अपना फ्लेवर पहुंचा सके। अगर आपके पास इसका पाउडर हो तो आप उसको 1 चुटकी डाल सकते हैं।
हरी इलायची इस हल्दी दूध को एक बहुत ही खूबसूरत फ्लेवर देता है। अब बारी है गांठ हल्दी की। इसके लिए आपको 1 इंच करीब अदरक का टुकड़ा लेना पड़ेगा। अच्छे से इसको क्रश कर लें। अगर आपके पास इस तरीके से क्रश करने का ऑप्शन अवेलेबल ना हो तो आप इसको कद्दूकस भी कर सकते हैं। ये लगभग 1 छोटा चम्मच क्रश हो चुका है, जिसे हम दूध में डाल देंगे। कभी कभी ऐसा भी होता है कि ये वाली हल्दी हमारे पास अवेलेबल नहीं हो। ऐसी परिस्थिति में आप पाउडर वाली हल्दी 1/4 चम्मच डाल सकते हैं। अब बाकी इंग्रेडिएंट्स भी डाल लेते हैं। ये है 2 गोल मिर्च के दाने और ये लगभग 1 इंच करीब दालचीनी। अगर आप ये दोनों इंग्रेडिएंट्स साबुत ना डालना चाहें तो पाउडर फॉर्म में 1-1 चुटकी दूध में डाल सकते हैं। इसमें अब हम ऐड करेंगे 3 से 4 सैफरन यानी कि केसर के स्ट्रैंड्स। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को डालने के बाद हम दूध को सिम पे रख देंगे लगभग 10 मिनट, जब तक हमारा 1.5 ग्लास दूध 1 ग्लास में कन्वर्ट नहीं हो जाता। धीमी आंच पर पकने से ये दूध सबसे ज़्यादा सेहत के लिए फ़ायदेमंद हो जाता है। अगर हम इस दूध को 1.5 ग्लास से 1 ग्लास तेज़ आंच पे करेंगे तो इसके गुण नष्ट हो जाएंगे। इसलिए ध्यान रखें कि 10 मिनट आप इस दूध को धीमी आंच पर ही पकाएं। कुछ ही देर में आप देख सकते हैं कि ये दूध गाढ़ा हो चुका है। अब हम डालेंगे इसमें हमारा अगला इंग्रेडिएंट। हमारा अगला इंग्रेडिएंट है देसी घी। ये घी मैंने घर में ही निकाला हुआ है। 1 ग्लास हल्दी दूध में 1/4 चम्मच देसी घी काफ़ी होगा। ध्यान रखें, दूध के पकने के बाद ही आप इसमें घी डालें, शुरुआती हिस्से में नहीं। दूध में 1 उबाल आते ही डालें इसमें आखिरी इंग्रेडिएंट। हमने इस दूध को ऑलरेडी इतना हेल्दी बना दिया है कि मीठे के लिए इसमें चीनी डालना बिल्कुल भी सही नहीं है। इसलिए 1 छोटा टुकड़ा गुड़ का काफ़ी है। आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें गुड़ की क्वांटिटी घटा या बढ़ा सकते हैं। जैसे ही गुड़ दूध में घुल जाए, गैस को बंद कर दें और दूध को हल्का ठंडा होने के लिए छोड़ दें। ध्यान रखें, दूध को हल्का ठंडा होने देना है, बिल्कुल रूम टेम्परेचर में नहीं, क्योंकि ये दूध गुनगुना पीना ही फ़ायदा देता है। अब एक छन्नी की मदद से इस दूध को छान लें। लीजिए, तैयार है आपका हल्दी दूध। इसको इंग्लिश में टर्मरिक लैटे भी कहते हैं। गार्निश करने के लिए मैंने लिया है बादाम, काजू और पिस्ता। आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। मैंने इसको ड्राई फ्रूट्स और थोड़े केसर के स्ट्रैंड्स के साथ गार्निश किया है। पीने में ये बहुत ही टेस्टी होता है, चाहे बच्चे हों, बड़े हों या आप खुद हों। एक बार बना के देखिए, आपको ये हल्दी दूध बहुत ही पसंद आएगा। ऐसा नहीं है कि जब सर्दी खांसी हो जाए तभी आप इसको पी सकते हैं। सर्दी खांसी से बचने के लिए भी आप इस हल्दी दूध का सेवन कर सकते हैं। अगर किसी तरीके से कभी चोट लग जाए तो भी ये हल्दी दूध आपके चोट को जल्दी हील करने में, आपके दर्द को कम करने में बहुत लाभदायक होगा। उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में मुझे बताना ना भूलें कि ये हेल्दी दूध आपको कैसा लगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल फॉर मोर सच कंटेंट। अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। टिल देन, टेक केयर। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।